गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, मेरा नाम करण है और आज मैं आपको पिग फार्म के बारे में बताने वाला हूँ कि पिग फार्म क्या होता है, कैसे कर सकते हैं, कौन लोग उसे कर सकते हैं, क्या क्या इसमें नीड चीज़ होती हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको ये बता दूँ कि पिग फार्म एक इस टाइप का बिज़नेस है जिसमें डिमांड और सप्लाई बहुत ज़्यादा इफेक्ट नहीं करता है इस बिज़नेस को। फॉर एग्ज़ाम्पल कि डिमांड और सप्लाई क्या होता है कि बाहर और पिग फार्म के अलावा जो बिज़नेस होते हैं उनमें क्या होता है कि डिमांड हमारी ज़्यादा होती है, सप्लाई डिमांड कम होती है, सप्लाई ज़्यादा होती है। लेकिन ये एक लौता ऐसा बिज़नेस है जिसमें डिमांड हमारी बहुत ज़्यादा है लेकिन सप्लाई बहुत कम होती है। तो पिग फार्म को हम ऐसा समझ सकते हैं कि कौन कौन पिग फार्म कर सकते हैं, कई लोगों के माइंड में क्वेश्चन होते हैं कि कौन लोग पिग फार्म कर सकते हैं। तो कोई भी इसको कर सकता है जिसको क्वालिफिकेशन है, किसी के पास नहीं है, कोई पढ़ा लिखा है, कोई नहीं है पढ़ा लिखा, कोई भी इस बिज़नेस को कर सकता है, एज ए कैरियर ले सकता है जैसे मैंने लिया है। नेक्स्ट आती है बात कि कैसे इसको शुरुआत करें। तो पिग फार्म शुरुआत करने के लिए आपको सबसे पहले एक स्ट्रक्चर देखना होगा। स्ट्रक्चर मैं आपको दिखा देता हूँ। आइए पहले मैं आपको अपना स्ट्रक्चर दिखाता हूँ फार्म का। थोड़ा यहाँ पर फोकस करेंगे आप। ये हमारे तकरीबन 60 to 80 की एवरेज है इनकी वेट की, यानी कि पर केजी 60 से 80 किलो के हमारे सुअर हैं, पूरी हैं। और आइए नेक्स्ट बारे में दिखाता हूँ मैं आपको। ये हमारे हैं, ये इनकी एवरेज वेट लगभग 100 केजी है। आइए नेक्स्ट बारे में दिखाता हूँ मैं आपको। ये जो है ये इनका एवरेज वेट 130 प्लस है। इसमें मिक्स ब्रीड है। इसमें हमारे पूरे फार्म में यॉर्कशायर, लार्ज वाइट यॉर्कशायर प्लस ड्यूरॉक, ये जो आप देख रहे हैं ये ड्यूरॉक है। इधर फोकस करिए एक बार। ये ड्यूरॉक है और ये लार्ज वाइट यॉर्कशायर है, ठीक है। और बाड़ों का साइज़ मैं आपको बता दूं, हमारे जो हैं लगभग ये 20 बाय 16 बाय 8 के बाड़े हैं, ठीक है, जिनमें आप ब्रीडिंग आराम से इजीली कर सकते हो। अब आती है बात कि क्यों इस पिग फार्म को करें। एक बाड़ा और दिखा दीजिए ये वाला। अच्छा, ये जो सिस्टम आप देख रहे हो यहाँ पे, जो सिस्टम आप देख रहे हो पानी पीने का सिस्टम जो है, हमने यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा एडवांस करा हुआ है। ये ऑटोमेटिक निप्पल सिस्टम है जिसको आप सुअर जो है प्रेस करता है अपने दांतों से और ऑटोमेटिक उसमें पानी आ जाता है। तो ये हमने थोड़ा एडवांस करा हुआ है फॉर्मूला, ताकि इसमें जो पानी है वो साफ़ रहे थोड़ा बहुत। और अब नेक्स्ट चीज़ मैं आपको बताता हूँ कि इसको क्यों करें, पिग फार्म को क्यों करना चाहिए आपको। पिग फार्म को आप एज ए कैरियर ले सकते हो जैसे मैंने आपको पहले बताया। और अब मैं आपको बताता हूँ इसमें प्रॉफिट कैसे ले सकते हो। एक सूरी अपने लाइफ टाइम में तो नहीं कहूँगा, हर 6 महीने के अंतराल पे पिगलेट्स को जन्म देती है। और एक सूरी लगभग 10 से लेकर 15 पिगलेट्स जनरेट करती है या प्रोड्यूस करती है, ब्रीडिंग करती है उनकी, ठीक है। तो अब आप ये लगा लो कि अगर एक सूरी, वो डिपेंड करता है कि पहली ब्यात की है या दूसरी ब्यात की है, तीसरी ब्यात की है, ये चीज़ डिपेंड करती है। अब आप एक चीज़ देखो कि अगर एक सूरी मिनिमम 10 बच्चे जनरेट करती है, प्रोड्यूस करती है, और उस 10 बच्चों की एवरेज कॉस्ट, यानी कि उसमें से एक बच्चे की एवरेज कॉस्ट आती है लगभग 2800 रुपये से लेकर 3500 रुपये तक की, जो कि आपका बच्चा 1 से सवा महीने का होता है, ठीक है, जो माँ के नीचे दूध पी रहा होता है। आप फर्दर सेल आउट कर सकते हो, ठीक है। मैं आपको आगे बताऊंगा कि हमारा इस वीडियो को बनाने का मेन एम क्या है। इस वीडियो को बनाने का हमारा मेन पर्पस एम ये है कि हम आप लोगों को, जो भी नए फार्मर्स भाई हैं हमारे, उनको हम प्रिपेयर कराना चाहते हैं, यानी कि हम उनको अवगत कराना चाहते हैं। जो मार्केट में दलाल, जो फ्रॉडस्टर्स होते हैं, दलाल होते हैं, और बीच में ब्रोकर्स होते हैं जो आपका माल जो है आप तक काफ़ी ज़्यादा हाई रेट में पहुँचाते हैं, प्लस आपको जो माल है वो भी आपको पता नहीं होता क्योंकि आप लोग नए होते हो। इसलिए, क्योंकि हम भी इस चीज़ से गुजर चुके हैं, इसलिए हमारा मेन एम इस वीडियो को बनाने का यही है कि आप लोगों तक हम जागरूकता फैलाएं, ठीक है। और लास्ट में यही बात कहूँगा कि हमारा जो मेन एम है, हम चाहते हैं कि ऑर्गेनाइज हमारा इस जो पिग की इंडस्ट्री है वो एक ऑर्गेनाइज इंडस्ट्री बन जाए। अभी ये अनऑर्गेनाइज्ड है इंडिया में, जैसे बाहर के देशों में, विदेशों में ऑर्गेनाइज इंडस्ट्री बनती है। हम चाहते हैं कि ये जो है ऑर्गेनाइज इंडस्ट्री बने, ताकि सब लोग इसमें आके हिस्सा बने और इसके एक अपनी मार्केट बने, एक अपनी इसकी मार्केट बने। तो इसी के साथ मैं धन्यवाद चाहूँगा और आपका
आपने वीडियो को देखा। और हाँ, एक चीज़ और मैं आपको बता दूं कि काफ़ी लोग क्वेरीज करते हैं हमारी वीडियोस पे, तो मैं यही कहना चाहूँगा कि केवल आप, अगर आपको सीरियसली मन है पिग फार्म करने का तो ही आप क्वेरी करें, अदरवाइज आप अपना टाइम ना वेस्ट करें और साथ में हमारा भी टाइम ना वेस्ट करें, ठीक है। तो अगर आप सीरियसली इंटरेस्टेड हो तभी आप इसको हमें कॉल कर सकते हैं, और किसी भी टाइप की कोई भी नॉलेज या इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हो हमसे, ठीक है। इसी के साथ मैं धन्यवाद करना चाहूँगा आपका।